आजकल जिस तेजी से स्मार्टफोन का चलन बढ़ता जा रहा है, उससे भी कहीं तेज सेल्फी लेने का चलन जोर पकड़ रहा है। वैसे सेल्फी लेना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन ये भी देख लेना चाहिए कि जहाँ पर सेल्फी ली जा रही है वो जगह सुरक्षित है भी या नहीं। असल में कई बार ऐसे मामले सामने आए हैं जब सेल्फी लेने के चक्कर में कई लोगों को अपनी जान तक गंवानी पड़ गई है। अब इसी को मद्देनजर रखते हुए रेल मंत्रालय ने एक बड़ा कदम उठाया है। दरअसल मामला ये है कि अगर अब आप चलती ट्रेन में सेल्फी लेते हुए पकड़े गए तो आपकी ये हरकत आपको जेल पहुंचा सकती है और साथ ही आपको 2000 रुपये तक का जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। रेलवे ने ट्रेन के भीतर सेल्फी लेने को अपराध की श्रेणी में ला दिया है। बता दें कि रेलवे को ये कदम इसलिए उठाना पड़ा क्योंकि हाल के दिनों में गेट पर खड़े होकर या फिर विंडो में से मुंह बाहर निकालकर सेल्फी लेने के प्रयास में कई लोगों की मौत हो चुकी है। इस हरकत पर लगाम लगाने के लिए जीआरपी के सिपाही पैनी नजर बनाए रखेंगे। फिलहाल इस तरह के कदम उठाने की जरूरत भी थी क्योंकि कई बार इस तरह की शिकायतें भी सामने आई थी कि महिलाओं को छेड़ने के लिए भी सेल्फी का यूज किया जा रहा है। खैर, कदम तो बेहतर है, लेकिन आने वाले दिनों में ये कितना असरदार साबित होता है ये देखने वाली बात होगी। नेक्स्ट 9 न्यूज के लिए रचना की रिपोर्ट।